बेटा, तुमने हमारी डीजे की बेस तो सुन ली, अब हमारी डीजे की आवाज सुन लो, आवाज। काहे कि हमारी डीजे की आवाज है ना, दूर दूर तक आदमियन के कान सुन कर दे, कान सुन। दीपक खेलार। जो हमारी बेस पा रहा हो वो बांस बल्ली पे जा रहा हो। दीपक खेलार।